आप देख रहे हैं विकास बेस्ट मोबाइल रिपेयरिंग। और आज आपको मैं बताने जा रहा हूँ टेक्नो का स्पार्क गो 6 मोबाइल है, जिसे बोलते हैं KE5। इस मोबाइल में प्रॉब्लम ये है कि इसमें रिंगर नहीं बज रहा है। और रिंगर में मैंने यहाँ पे चेक करा तो इसकी जो सप्लाई यहाँ पे आती है, आप उस पर रीडिंग आ रही है और रीडिंग ही आनी चाहिए थी। इसका मतलब यहाँ की सप्लाई सही है। GR चेक करा हमने, यहाँ पर आ रही है। इसके बाद में अगर फिर भी रिंगर हमारा बज नहीं रहा है तो हमने ये टॉप गार्ड भी चेंज करके देख लिया। यहाँ पे ये लगी है इसकी रिंगर की IC, ये छोटी सी रिंगर IC लगी है। और इसको जो सप्लाई मिल रही है वो मिल रही है हमारे CPU IC से। देखिए हम यहाँ पे सर्किट डायग्राम में देखते हैं, यहाँ पे बोर्नियो में ये हमारी रिंगर की टिप है। और इनको जो सप्लाई मिल रही है, देखिए ब्लू और येलो, नीली और पीली लाइन दी गई है हमारी यहाँ पे रिंगर की IC पे। अब ये रिंगर IC को जो सप्लाई मिल रही है वो इस पीली वाली लाइन से मिल रही है। और ये देखिए पीली वाली लाइन हमारी क्या है, AUPA। ये हमारी पीली लाइन जो जा रही है, इस पे जो सप्लाई आ रही है वो इस कनेक्टर की पिन से आ रही है। देखिए सेकंड नंबर पिन से। और ये जो सप्लाई हमारी सेकंड नंबर की पिन से टॉप गार्ड से जा रही है, वो जा रही है हमारे यहाँ से ऊपर मेन बोर्ड पे आ गए। अभी हम टॉप गार्ड पे थे। ये देखिए इसकी सेकंड नंबर पिन से जा रही है। ये लिखा है हमारा AUPA। ये ब्लू वाली लाइन, ऊपर वाली लाइन जो है वो हमारी माइक की है। और ये ब्लू वाली जो लाइन जा रही है, देखिए ये हमारी जा रही है, ये जा रही है हमारी लाइन CPU IC पे। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर हमारी ये सप्लाई बिल्कुल सही होती है, टॉप गार्ड हमने बदल ही लिया है, तो इसमें जो रिंगर का प्रॉब्लम है वो हमारे CPU IC का प्रॉब्लम है। अब हम इसमें हमारे सेट में सप्लाई चेक करते हैं। बीच में कोई कंपोनेंट नहीं दिया है, डायरेक्ट CPU IC से। बस ये जो डिस्प्ले का पत्ते के साथ में सप्लाई है, ये कनेक्टिविटी ज़रूर चेक कर लेते हैं। टॉप गार्ड की सेकंड पिन से यहाँ तक के सप्लाई हमारी बीप कर रही है या नहीं कर रही है। अगर यहाँ तक ये डिस्प्ले का पत्ता हमारा सही है तो फिर हमारा CPU IC का ही फॉल्ट है। बीच में कोई कंपोनेंट नहीं है, टॉप गार्ड में ही इसकी रिंगर IC लगी थी। तो देखिए हम सेट बनाते हैं और इसमें तो अभी यहीं पर ही स्टॉप करते हैं। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। ये हमारा टेक्नो स्पार्क गो 6 का रिंगर का प्रॉब्लम का सॉल्यूशन, कि इसमें CPU IC से भी प्रॉब्लम हो सकती है। अभी मेरा मोबाइल है, मैं उसको रिपेयर करता हूँ, फिर मैं आपको बताता हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।